मध्य प्रदेश और राजस्थान में कई बच्चों की मौत हो गई सिर्फ एक कफ सिरप की वजह से। अगर आपके घर में भी 4 साल से छोटे बच्चे हैं तो इस वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखिए। रिसेंटली इंडियन गवर्नमेंट ने कुछ कफ सिरप्स जिनमें क्लोरफेनामिन और फिनाइलएफ्रिन का कॉम्बिनेशन है, जैसे कि मैक्स्ट्रा, टिमिनिक, विकोरिल और चेरिकॉफ जूनियर, ऐसे कफ सिरप्स को बैन कर दिया है क्योंकि ये कॉम्बिनेशन बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक है। जो भी ड्रग्स जिनमें ये कॉम्बिनेशन है, इनसे बच्चों में ब्रीदिंग डिफ़िकल्टीज़ और हार्ट रेट बढ़ जाता है। अगर आपके घर में किसी भी मेडिसिन में ये कॉम्बिनेशन है तो अभी के अभी उस मेडिसिन को वहाँ से हटा दें। और अगर आपके बच्चों को सर्दी, खांसी या ज़ुकाम होता है तो अपने डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बिना बच्चों को कोई भी मेडिसिन ना दें। और अगर हो सके तो घर में ही बच्चों को अदरक का जूस, शहद, काली मिर्च और तुलसी का रस मिलाकर सुबह शाम दें। काम की इन्फॉर्मेशन है, वीडियो को सभी पेरेंट्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ऐसी ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए मुझे यानी सरिता सिंह को फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें।